लुट गया वो सरमाया, फातिमा को पुरसा दो, मौसम अजाया जिसके बच्चे दीन की हिफाजत की, जिसके दम से बाकी है आबरू शरीयत की, हक अदा करो उनका, फातिमा को पुरसा दो, मौसम बेकस का फातिमा को पुरसा दो, मौसम अजाया बूंद भर भी असगर को मिल नहीं सका पानी, कह रही है ये दिल की आज मुझसे तुगयानी, भर के अश्कों से कूजा, फातिमा को पुरसा दो, मौसम अजाया छिद गया है बरछी से, कल्ब अकबर मेरो ज़िबह हो गए असगर, दिल पे अब नहीं काबू, बेकरार है दुनिया, फातिमा को पुरसा दो, मौसम अजाया तारो उठो मजली से शबीर करो, एक दुखी यारी माँ दे रही है ये सदा, तारो उठो मजली से शबीर करो, जिस घड़ी चांद मोहर्रम का नजर आता है, हर आजादार कहीं भी हो तड़प जाता है, रोके जब कहती है मादरे शाह हुदा, ऐ आजादारों मेरे लाल की मजलिस कर लो,
आज़ादारो उठो मजलिस शबीर करो। मेरे बच्चों पे जो रोते हैं तुम्हारे बच्चे, बाखुदा वो हैं मुझे जान से प्यारे बच्चे। गम मनाते हैं वो बेजबास घर का, ए आज़ादारों उठो मजलिस शबीर करो। चक्कियाँ मैंने चला करके जिसे पाला था, शिमरे बेदर्द उसी लाल के सीने पे चढ़ा। चक्कियाँ मैंने चला करके जिसे पाला था, शिमरे बेदर्द उसी लाल के सीने पे चढ़ा। था मेरा लखते जिगर तीन दिन का प्यासा, आज़ादारों उठो मजलिस शबीर करो। कुंद खंजर जो मेरे लाल की गर्दन पे चला, अम्मा मुँह फेर लो शबीर मेरा कहता था। कुंद खंजर जो मेरे लाल की गर्दन पे चला, अम्मा मुँह फेर लो शबीर मेरा कहता था। मैं तड़पती ही रही मर गया लाल मेरा, ए आज़ादारों उठो मातम शबीर करो। ए आज़ादारों मेरे लाल की मजलिस कर लो, तुम मेरे लाल पे रोते हो बड़ी उल्फत से, तुमको अल्लाह बचाए हर एक आफत से। है तुम्हारे आंसू जख्म सरवर की दवा, ए आज़ादारों उठो मजलिस शबीर करो। एक दुखी यारी माँ दे रही है ये सदा, ए आज़ादारों उठो। لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين باعث الأنبياء والمرسلين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير سيدنا ونبينا وشفيعنا إن شاء الله أبي القاسم محمد اللهم صل عليه وعلى أهل بيته مظاهر جلالك وجمالك واللعن على أعدائهم الشاكين فيهم المنحرفين عنهم أجمعين أما بعد صدق الله تعالى حيث يقول وهو أصدق الصادقين وقوله الحق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة صلوات بر محمد وآل محمد میرے پاس جو میسیجز آئے ہیں وہ اس طرح کے ہیں کہ چاند ہو چکا ہے. باہر سے جو آئے ہیں لکھنؤ سے یا ادھر ادھر سے, یہاں کا نہیں معلوم تصدیق ہوئی کہ نہیں ہوئی, یعنی یہ شب شب اول ماہ محرم ہے. میں قبل اس کے کہ اپنی عرائض کا آغاز کروں, گزارشات اپنی شروع کروں, آپ تمام حضرات کو عموماً اور اپنے مولا, اپنے آقا, اپنے مالک, اپنے صاحب, اپنے سید و سردار امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کو خصوصاً اس ماہ مبارک اور ماہ عزا کی تعزیت اور تسلیت پیش کرتا ہوں, اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تبارک و تعالی اہل بیت کے صدقے میں خود امام حسین علیہ السلام کے طفیل میں ہم سب کو ان ایام عزا میں خلوص نیت کے ساتھ عزاداری کرنے کی توفیق عنایت فرمائے انشاءاللہ. سیاہ لباس پہننا کمال نہیں ہے, منبر پر آ کر کے بیان کرنا کمال نہیں ہے, کمال اس وقت ہے کہ جب شہزادی قبول فرما لے, امام قبول فرما لے. تو ظاہر سی بات ہے شیطان لگا ہوا ہے مستقل کہ ہمارے عمل کو برباد کر دے, لہذا ہم کو بھی اس آغاز سے پہلے دعا کرنی چاہیے, خدا اس عزا کے مہینے میں ہم کو شیطانی وسوسوں سے محفوظ فرما. آج اور کل جو مقدماتی گفتگو ہوگی, میں نے جو آیت پڑھی ہے اس پر بات ہوگی انشاءاللہ. کل ارشاد ہوتا ہے یا ایہا الذین آمنو, اے صاحبان ایمان. دیکھیے مجھے یہ پتا ہے کہ اس کے بعد اور دو مجلسیں اور دو بہترین خطیب ہیں, میں اب جو ہے وہ میری جو ہے وہ وقت کم ہو جائے, میری خراب ہو جائے وہ برداشت ہے, لیکن اگلی مجلس خراب نہ ہو. مجھ کو ٹائم بتائیے کئے بجے اترنا ہے. جی 9 بجے نا, ہاں تو وہی میں نے کہا معلوم نہیں میں گھنٹہ کے چکر میں آ جاؤں تو وہ خراب نہ ہو. صلوات بر محمد بہار, اس لیے کہ اہل بیت جو ہے وہ گھنٹے کی بنیاد پر قبول نہیں کرتے, اخلاص کی بنیاد پر قبول کرتے ہیں, ولو وہ 5 منٹ کا ہو. سوال یہ ہے کہ چلیے یہیں سے شروع کرتے ہیں. ابھی ایک مجلس یہاں ہوگی, اس کے بعد امبا چوک میں, پھر مسجد میں, ایک امام باڑے میں دوسری مسجد میں, اس کے بعد ماتم, اس کے بعد بوشہری ماتم. کتنا بجے گا؟ 2, اور پھر صبح دلہر باغ 9:15, پھر اس کے بعد کسی اور مومن کے. دن بھر ہے. ایک امام حسین علیہ السلام شہید ہوئے ہیں اور آج جو ہے وہ 1200-1300 سال گزر گئے ہیں. ابھی یہ جو ہے وہ شیعہ لوگ تھکے نہیں عزاداری کر کے, ان کا دل بھرا نہیں
امام حسین علیہ السلام کا ماتم کر کے سارا کام دھام چھوڑ. بھئی اس میں کچھ وہ ہوں گے جن کو اسکول جانا ہے, کچھ وہ ہیں جن کو آفس جانا ہے, کچھ وہ ہیں جن کو اپنی مزدوری پہ جانا ہے. 2 بجے رات تک آپ لگے ہوئے ہیں. تو کوئی بھی سمجھدار آدمی ہوگا تو اس کے ذہن میں یہ سوال سب سے پہلے اٹھے گا کہ آخر حسین کا اتنا ذکر کیوں ہوتا ہے. سوال ہوگا نہیں ہوگا؟ اور جیسے ہی یہ سوال آئے گا کہ حسین کا اتنا ذکر کیوں ہوتا ہے تو جواب تو دینا پڑے گا آپ کو نا. جواب ان کی مظلومانہ شہادت کی بنیاد پر. اس لیے کہ ظاہر حضرت علی بھی تو امام ہیں. کتنے دن ماتم کرتے ہیں امام علی کا آپ؟ 3 دن نا. امام حسن 1 دن, 28 سفر. رسول اللہ 1 دن. باپ کا نانا کا ذکر 1 دن, ان کی مصیبت 1 دن, بھائی کی 1 دن. یہ امام حسین میں کیا خصوصیت ہے؟ تو اب یہاں سے آغاز ہوگا محرم کے فلسفے کا, عزاداری کے فلسفے کا, کہ کیوں اتنی عزاداری ہوتی ہے. سوال, اتنا زیادہ ذکر امام حسین کا بولیے کیوں ہوتا ہے؟ جواب, ان کی مظلومانہ شہادت کی بنیاد پر. ان کو اتنی مظلومی کے ساتھ کیوں شہید کیا گیا؟ جواب, ایک بے دین شرابی کبابی لا مذہب کافر یزید نام کا انسان تھا جس نے فرند رسول سے بیعت کا مطالبہ کیا اور حسین نے اس کی بیعت سے انکار کر دیا. یہی تو جواب ہوگا نا. نتیجے میں امام حسین قتل کر دیے گئے. پھر سوال, یہ جو انکار کیا امام حسین علیہ السلام نے بیعت سے, ان کو اس بات کا پتا تھا کہ اس بیعت سے انکار کے نتیجے میں میں مار دیا جاؤں گا, یا پتا نہیں تھا؟ بولیے. ہمارے سامنے 2 جواب ہیں. یا ہم کہتے ہیں امام حسین جانتے تھے کہ کیا ہونے والا ہے, یا ہم کہیں گے امام حسین علیہ السلام کو پتا نہیں تھا. دونوں صورت میں ہم پھنس جائیں گے. اگر ہم نے کہا امام حسین علیہ السلام جانتے تھے تو فوراً اعتراض ہوگا, یہ تو قرآن کے خلاف کر دیا. جب جانتے تھے کہ یزید کی بیعت سے انکار کے نتیجے میں مار دیے جائیں گے تو یہ سیدھا سیدھا قرآن کے خلاف ہے. کہاں؟ کہ قرآن کہتا ہے لا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة, اپنے ہاتھ سے اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو. قرآن کہتا ہے اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو. امام حسین علیہ السلام کو پتا تھا کہ یزید کی بیعت سے انکار کا نتیجہ کیا ہوگا, اور یہ جانتے ہوئے انکار کیا, یعنی اپنے آپ کو قتل کے لیے پیش کر دیا, نہیں کر دیا؟ یہ قرآن کے اگینسٹ ہے, خلاف ہے کہ نہیں ہے؟ جو انسان قرآن کے خلاف چلا جائے وہ کچھ ہو سکتا ہے, ہمارا امام نہیں ہو سکتا. اب ہم خبر آ کے کہیں گے نہیں امام کو پتا نہیں تھا. جیسے ہی ہم نے کہا امام کو پتا نہیں تھا تو سیدھا سیدھا, جس انسان کو اپنا نہ معلوم ہو کہ بیعت سے انکار کا نتیجہ کیا ہوگا اور جا کے کربلا میں جان دے دی, وہ ہم کو کیا نجات دلوائیں گے؟ وہ ہم کو کیا جنت میں پہنچائیں گے؟ پھنس گئے شیعہ دونوں طرف سے, نہیں پھنس گئے. اگر کہتے ہیں حسین کو پتا تھا قرآن کے خلاف ہے تو امامت پر حرف آتا ہے, اگر کہتے ہیں امام نہیں اندازہ تھا تو بھی امامت پر حرف آتا ہے. صلوات در محمد و آل محمد. تو اب پہلے تو یہ طے ہونا چاہیے واقعا امام کو بیعت سے انکار کے نتیجوں کا احساس تھا یا نہیں تھا, اندازہ تھا یا نہیں تھا, ان کو معلوم تھا کہ نہیں تھا. آدمی کے پاس اطمینان تو پوری تفصیل سے چلے. ہمیں حسین کی بات تو بعد میں کرو گے, پوچھو آدم کو پتا تھا کہ نہیں تھا, نوح کو اس واقعے کا پتا تھا کہ نہیں تھا, ابراہیم کو اللہ نے منا میں بلا کر کے اس کے بعد دمبا ذبح کر کے کہا وفدیناہ بذبح عظیم, وہ ذبح عظیم کیا ہے؟ ابراہیم کو پتا تھا کہ نہیں تھا, موسیٰ کو پتا تھا کہ نہیں تھا, عیسیٰ کو پتا تھا کہ نہیں تھا. لیکن چھوڑیے ان کو, معاملہ امام حسین کا ہے. سوال, حسین کو پتا تھا کہ نہیں تھا؟ جواب, ابھی حسین پیدا نہیں ہوئے ہیں, شکم مادر میں ہیں. روایت کہتی ہے کہ جناب زہرا نے فرمایا بابا یہ بچہ جو میرے شکم میں ہے عجب آوازیں دیتا ہے, کبھی کہتا ہے یا اما انا ولدک العطشان, کبھی کہتا ہے یا اما
अना वलदु किल उरियान, अम्मा मैं तुम्हारा प्यासा बच्चा हूँ, अम्मा मैं तुम्हारा बरहना बच्चा हूँ। वो हुसैन जो पैदाइश से पहले माँ से गुफ्तगू कर रहे हो, 57 साल की उम्र में उनको पता नहीं है कि यजीद की बैत से इनकार का नतीजा क्या होगा। इमाम हुसैन पैदा हो गए, सलवात बर मोहम्मद। इमाम हुसैन सलामुल्लाह अलैह पैदा हो गए। एक शख्सियत है कनीजों में, नाम सुना होगा, उम्मे अयमन, जिनकी तकरीबन इमाम हुसैन की ही जिम्मेदारी थी देख रेख करना, आगोश में लिए हुए हैं। अब मैं, ये मेरी कम इल्मी का ये नहीं मालूम, रसूलुल्लाह के यहाँ से मौला के यहाँ जा रही थी, मौला के यहाँ से रसूलुल्लाह, बहरहाल मामला बीच का है। उम्मे अयमन है, आगोश में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है, उधर से एक यहूदी है आलिम और उसके कुछ मानने वाले, नजर पड़ गई उम्मे अयमन, ये बच्चा कौन है, जाने बतूल फरजंद रसूल अली का लाडला है। उम्मे अयमन, चूम लो इस बच्चे को। नहीं, क्यों, तुम यहूदी हो, नजिस, तैयब ताहिर लब सेम नजिस, लब्ज मस नहीं हो सकते। कहने लगा अच्छा कोई बात नहीं, अगर मैं कलमा पढ़ लूं तो। मैमन ने कहा मुझको कोई एतराज नहीं है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह। कोई हदीस याद आई, पैगंबर की एक हदीस है, इन्नल हुसैन मिसबाहुल हुदा व सफीनतुन नजाह, हुसैन हिदायत का चिराग है, नजात की कश्ती है, हादी इसको कहते हैं। यहूदी आगोश में शक्ल देख के कलमा पढ़ता नजर आए, बात अगर यही रुक जाती हमारे काम की नहीं थी, कलमा पढ़ा, उसके बाद रुख करता आसमान की तरफ, खुदा गवाह रहना मैं तेरे हुसैन के हाथों ईमान लाया हूं। उसके बाद मुतवज्जो होता अपनी कौम की तरफ, जानते हो ये बच्चा कौन है, कल को मैदान करबला में ये बच्चा इतना प्यासा होगा, इतना प्यासा होगा कि जमीन से आसमान के दरमियान की फजा इस बच्चे की निगाह में धुएं के मानिंद होगी। हुसैन के बचपने में एक यहूदी जानता है, हुसैन को पता नहीं है कि क्या होने वाला है। इमाम निकलने लगे मदीने से, उम्मे अयमन ने पूछा कहाँ, इराक जा रहा हूं। ना जाओ, क्यों, मैंने तुम्हारे नाना को सुना है मेरा बेटा इराक में मारा जाएगा। बाहर से आके उम्मे सलमा को पता है, जिसने जबान चूसी उसको पता नहीं है। मक्के से निकलने लगे, इब्ने अब्बास ने कहा मत जाइए, फरमाया अल्लाह मुझको शहीद देखना चाहता है। अब तो बिल्कुल साफ कह दिया ना, ठीक है आप जाइए, औरतों बच्चों को मत ले जाइए, अल्लाह इनको असीर देखना चाहता है। अब इन सारी चीजों को इकट्ठा करने के बाद जनाब, अब अगर कोई हमसे आपसे पूछे कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को यजीद की बैयत से इनकार के नतीजे का इल्म था या नहीं था, अब क्या जवाब है आपका? पक्की बात है ना, सब जानते थे। अब यहां सवाल आएगा वो एतराज, जब जानते थे तो क्यों यजीद की बैयत से इनकार किया? तो एक जवाब तो जबरदस्ती वाला है, आपसे मतलब, आप कौन है, आपकी औकात क्या है कि आप नवासे रसूल के लिए पूछेंगे इनकार क्यों किया? वो इमाम है जो चाहे करें, आपको क्या हक है पूछने का, हमको क्या हक है पूछने का? कहा हमको हक है पूछने का, क्यों? इसलिए कि हम इनको इमाम मानते हैं, और हमारा इमाम जो होता है वो कुरान के खिलाफ नहीं जा सकता, लिहाजा हम इमाम मानते हैं, हम तो पूछेंगे कि क्यों इनकार किया। अब परेशान हो गए, चलिए इमाम से पूछे, मौला आपके ऊपर एतराज ये है और ये कुरान से, हम इनकार नहीं कर पाएंगे कि ये आयत कुरान में नहीं है, क्यों है ना, ये आयत है वला तुल्कू बेईदीकुम इला तहलुका, अपने हाथ से अपने आप को हलाकत में ना डालो, ये कुरान में आयत है, इससे हम इनकार नहीं कर सकते। इससे इनकार नहीं कर सकते कि इमाम हुसैन को पता था कि इस मलून की बयस से इनकार करेंगे तो मार दिए जाएंगे। ये दोनों को कैसे एकजा किया जाएगा? एक तरफ जानते हैं,
कुरान कहता है जानबूझ के अपने को जो है वो जिंदगी को बर्बाद मत करो, हलाक मत करो। मौला हम क्या करें, हम तो फंस गए। कुरान की आयत है, इससे इनकार नहीं हो सकता। अजब नहीं इमाम जवाब दें, क्या कोई मसला कुरान की एक आयत से तय होगा? क्या मतलब का तुमको ये आयत दिखाई दे गई कि अपने हाथ से अपने आप को हलाकत में ना डालो, और वो आयतें तुमको नहीं दिखाई दी जहां कुरान कहता वला तहसबन्नल्लज़ीना क़तलू फी सबीलिल्लाहि अमवाता बल अहयाउन इंद रब्बिहिम युरज़क़ून। वो लोग जिन्होंने अल्लाह की राह में कुर्बानी दी है उन्हें मुर्दा न समझो, वो जिंदा है, अपने अल्लाह के पास रोजी पा। हमने कहा मौला ये तो इसके अलावा भी आयत है, हमको पता थी, मतलब क्या है? का जो एतराज करे उससे पूछो कुरान ने हलाकत से मना किया है कि शहादत से मना किया है? सलावत पर मोहम्मद, कुरान ने हलाकत से मना किया है या तो इसका मतलब मौत दो तरह की हुई, एक का नाम हलाकत और एक का नाम शहादत। बुजुर्गों ने पूरे पूरे अशरे पढ़े हलाकत और शहादत पर, डॉक्टर अली शरीयती की पूरी किताब है हलाकत और शहादत। लेकिन अगर हमको अगर एक लफ्ज में तय करना हो कि क्या फर्क है हलाकत और शहादत में, कैसे तय होगा? मैंने कहा मौला कत्ल तो हुए आप, हमको कैसे पता चले कि आप हलाक हैं कि आप शहीद हैं? डिफरेंस क्या है हलाकत और शहादत में? अजब नहीं मौला फरमाया इसी को फिर से पढ़ लो, समझ में आ जाएगा। वहां क्या कहा कुरान ने, देखो अपने हाथ से अपने आप को हलाकत में बोलिए न डालो। यहां क्या कहा है, वला तहसबन्नल्लज़ीना क़तलू, जो लोग कत्ल हो गए हैं, हर कत्ल होने वालों के लिए नहीं कहा कुरान ने, शर्त क्या लगाई है, फी सबीलिल्लाह, जो अल्लाह की राह में कत्ल हो गए हों। इसका मतलब कत्ल होने वालों की दो किस्में हैं, एक वो जो अपने लिए जान दे, माल के लिए जान दे, दौलत के लिए जान दे, हुकूमत के लिए जान दे, इख्तदार के लिए जान दे, एक वो जो अल्लाह के दीन की बका के लिए जान दे। जो अपने लिए कत्ल होगा उसे हलाक कहा जाएगा, जो खुदा के लिए कुर्बानी देगा उसे शहीद कहा जाएगा। तब दो तरह के लोग हो गए ना, एक अपने लिए मरने वाला हलाक, एक खुदा के लिए जान देने वाला शहीद। कुरान ने हलाकत से मना किया, एक शहादत से, हलाकत से। लेकिन अब सवाल यह कि इमाम हुसैन कत्ल हुए ना, यह कैसे तय होगा कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का यह कत्ल हलाकत है कि शहादत है? सलावत पर मोहम्मद, ये कैसे तय होगा? ये बात यहां तक तय हो गई कि कुरान ने हलाकत से मना किया है, कुरान ने शहादत से मना नहीं किया। लेकिन अब मसला यह है कि यह कैसे तय हो कि यह कत्ल इमाम हुसैन हलाकत है या कत्ल इमाम हुसैन शाह। अगर हलाकत है तो मर गए, खत्म हो गई बात, जिक्र की कोई जरूरत। और अगर शहीद है तो कुरान कहता है शहीद जिंदा है, जिंदों की याद बनाने में तो कोई हर्ज नहीं है ना, उनका तस्करा कर। तय कैसे हो कि ये हलाक है कि शहीद का? अब वापस जाओ सबबे कत्ल पर, हुसैन कत्ल क्यों किए गए? का कत्ल किए गए यजीद की बयस से इनकार पर, का तो अब उस इनकार पर बहस होगी, इनकार क्यों किया? अगर अपने लिए इनकार किया है नतीजे में जो कत्ल है वो हलाकत है, अगर अल्लाह के लिए इनकार किया है तो नतीजे में जो कत्ल है वो शहादत है। ये कैसे समझ में आए कि ये इमाम हुसैन ने जो बैयत से इनकार फरमाया है ये अपने लिए इनकार किया कि खुदा के लिए? आप फरमाइए, पहले इमाम हुसैन ने बैयत से इनकार किया है या पहले इमाम हुसैन से बैयत मांगी गई है? बोलिए मुन्ना मियां, पहले बैयत मांगी गई तो इस पर क्यों बहस करें हम कि इमाम हुसैन ने इनकार क्यों किया? भाई इनकार तो बाद में है ना, पहले तो बैयत का इसरार है। तो बजाय इसके कि इस पर गुफ्तगू हो हुसैन ने इनकार क्यों किया, इस पर बहस होगी कि बैयत इमाम हुसैन से मांगी क्यों गई। जो सबब बैयत के मांगने का होगा
उसी एतबार से फिर तय होगा इनकार का सबब क्या है। अगर बैयत का मुतालिबा सिर्फ हुकूमत बचाने के लिए है तब इमाम का इनकार हुकूमत के लिए होगा, और अगर बैयत का मुतालिबा दीन मिटाने के लिए है तो हुसैन का इनकार दीन। सलावात बर मोहम्मद व आल। अब इसको यहीं छोड़ दिए, इसलिए क्या अजान हो रही शायद। सलावात बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। हम समझे पते सब कोई दूसरी शुरू हो गई शायद। दूसरी शुरू तो इसको यहीं पे अब रोक देते हैं, वक्त नहीं, 9 बजे ख़त्म करना हमको। कल इंशाल्लाह बात इसको जहन में रख लीजिए खुलासा कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को यजीद की बैयत से इनकार के नतीजों का इल्म था या नहीं था। जवाब था। अब अगर था तो उन्होंने यजीद की बैयत से इनकार क्यों किया? आपसे मतलब का वो हमारे इमाम हैं और हमारा इमाम जो होगा वो कुरान के खिलाफ नहीं जा सकता। कुरान कहता है कि अपने हाथ से अपने आप को हलाकत में न डालो। उसका जवाब क्या हुआ? कुरान ने हलाकत से मना किया है, कुरान ने शहादत से मना नहीं किया है। क्या फ़र्क है हलाकत और शहादत में? का जो अपने लिए जान दे दुनिया के लिए माल के लिए उसके नतीजे में कत्ल होता है हलाक कहलाएगा, जो अल्लाह के लिए कुर्बानी देगा उसे
शहीद कहा जाएगा। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का यह कातल आया हलाकत है कि शहादत का जवाब अब इस कत्ल को नहीं देखा जाएगा, इनकार को देखा जाएगा। अगर इनकार अपने लिए है तो हलाकत है, अगर इनकार खुदा के लिए है तो शहादत है। यह कैसे तय हो कि इनकार अपने लिए है कि खुदा के लिए? कहा अब इनकार के बजाय अब चलिए मुतालिबे बैयत पर बहस होगी कि यजीद को इतना इसरार क्यों था। अब जब इसरार तय हो जाएगा तो इनकार तय हो जाएगा। अब यजीद ने क्यों बैयत मांगी, इतना इसरार क्यों था, इतनी सारी दुनिया पड़ी हुई है, सब ने बैयत कर ली है, किसी ने डंडे की बुनियाद पर, किसी ने पैसे की बुनियाद पर, इस भरी दुनिया में एक हुसैन अगर बैयत नहीं करेंगे तो क्या यजीद की हुकूमत को खतरा था? वजह क्या है, इसको यहीं छोड़ दीजिए, कल वक्त से तशरीफ ले आइएगा, इंशाल्लाह इस पर बहस होगी। एक अच्छी सी सलवात पढ़िए, मसाहिब शुरू कर देता हूं। सलवात बर मोहम्मद व आल। खुलासा गुफ्तगू आज का यह हुआ, अब इसके आगे कल होगा। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला जाने से पहले जब कूफे वालों ने बहुत इसरार किया तो अपना एक नुमाइंदा भेजा था जिनका नाम था मुस्लिम इब्ने अकील, जिन पर गुफ्तगू इंशाल्लाह कल होगी। मुस्लिम इब्ने अकील कूफे गए और वहां शहीद कर दिए गए। इनके साथ रिवायात ये कहती है कि दो फर्जंद थे, एक का नाम था इब्राहिम और एक का नाम था मोहम्मद। ये दोनों इब्राहिम और मोहम्मद मुस्लिम की शहादत के बाद, अब उस तफसील में नहीं जाऊंगा कि क्या हुआ, सुरह काजी ने किया, खुलासा कलाम ये कि ये गिरफ्तार हो गए। कहा इब्ने ज़ियाद के कैद में। अल्लाह आज पहली मुहर्रम है, आपकी क्या ख्वाहिश है, क्या तमन्ना है, क्या दुआ है, मैं नहीं जानता, लेकिन इतना बता सकता हूं कि इन दोनों यतीमों के तवस्सुल से आज मांगिए, और एक खास दुआ तो ये मैं कहता हूं मांगिए कि अल्लाह अज़ाए इमाम का जमाना शुरू हो गया, इन यतीमों के सदके में हमको सच्चा अजादार बना दे, हमको शैतानी वसवसों से बचा ले, हमको इख्तलाफात से बचा ले। बकिया आपको क्या मांगना है वो आप जानिए, खुदा जाने, लेकिन मैं इतना कह सकता हूं कि इन बच्चों का वसीला दीजिए, इंशाअल्लाह खाली हाथ न जाइएगा। 24 घंटे में इन बच्चों को क्या मिलता था, साहिबाने औलाद है। आप सबके बच्चों को इन बच्चों के तुफैल में सलामत रखे। दो रोटी और दो प्यालों में गर्म पानी। बच्चे दिन भर रोजा रखते थे बच्चे दिन भर रोजा रखते थे, शाम को इसी से बोलिए इफ्तार कर लेते थे। कितने दिन, बच्चे हैं। आखिरकार आपस में भाइयों ने तय किया, आज जब दरबान आएगा ना, मशकूर नाम था उसका, आज अपने को पहचानवा देते हैं, देखा अब इससे क्या बड़ी मुसीबत आएगी। मशकूर जिंदानबान दरबान रोटी और पानी रख के जाने लगा, कर रुक जाओ जरा, तुमसे कुछ पूछना है। पूछो। कहिए बताओ रसूलुल्लाह को जानते हो? अरे मेरे पैगंबर है। अच्छा, फातिमा ये जहरा को जानते हो? मेरे नबी की बेटी। अली को जानते हो? मेरे इमाम है। और बच्चों का हौसला बढ़ा। ये बताओ क्या हुसैन को जानते हो? पारसाल जालिमों ने करबला में शहीद कर डाला, कैसे नहीं जानूंगा। अच्छा ये बताओ मुस्लिम को जानते हो? मशकूर ने कहा भैया जानता सबको हूं, ये कहां से तुमने आज सवाल शुरू कर दिया? कहा हम उसी मुस्लिम के यतीम हैं, हम अली के नवासे हैं। तड़प गया जिंदानबान, कहने लगा मुझको नहीं पता था, पहले क्यों नहीं बताया? का अब तो बताया है। का अब बताया, अब कोई तकलीफ नहीं होगी। दरवाजा कैद खाने का खुला है, जाना चाहो चले जाओ, आजाद रहोगे, कोई तकलीफ नहीं होगी, तुम्हारी जो मर्जी। पता बच्चों ने क्या जवाब दिया? बच्चे कहने लगे मशकूर हम जाना चाहते हैं।
रहोगे तो तुमको कोई तकलीफ नहीं होगी। कब हो सकता है तुम रखो आराम से, लेकिन तुम हमको यहाँ आराम से रखोगे, हमारी माँ मदीने में हमारे लिए तड़प रही होगी। मशकूर ने कहा ठीक है, लेकिन मेरा ख्याल है अभी नहीं, थोड़ा सा वक्त और रात का ढल जाने दो, निसफ शरीफ शब के करीब आऊंगा, चले जाना। आधी रात के करीब मशकूर आया, उसने दरवाजा खोला, का खोला है, जाना चाहो जाओ, मगर पता है एक ख्वाहिश है तुमसे। क्या? का कल जब पता चलेगा कि बच्चे आजाद हो गए हैं तो सारा इल्जाम मेरे ऊपर आएगा, मैं मार दिया जाऊंगा, मुझको मौत का डर या मौत का खौफ नहीं है। बस एक गुजारिश तुमसे है, कल को मैदान कियामत में रसूलुल्लाह के सामने मुझे भूल न जाना। खुशकिस्मत है वो लोग जिनको आकिबत याद है, खुशकिस्मत है वो लोग जिनको आखिरत याद है, खुशकिस्मत है वो लोग जिनको एहसास है कि एक दिन मरना भी है, एक दिन हिसाब भी देना है। जाओ बच्चों, आजाद हो, मगर रसूलुल्लाह के सामने भूलना मत। आधी रात का वक्त है, बच्चे निकल गए, अभी मुझको छोड़ दीजिए, अब इस भावनगर में रास्ता नहीं जानता हूं ना, और यहां से कह दिए चले जाओ जहां रुके हुए हो, जा पाऊंगा मैं कभी इस गली में, कभी उस कूचे में, कभी इधर कभी उधर। रात भर बच्चे टहलते रहे, शहर के करीब, कूफे के पीछे से फुरात बहती थी, शहर के करीब बच्चे फुरात के किनारे निकल के थक गए थे। एक दरख्त से टेक लगा करके बच्चों ने कुछ देर आराम किया, यहां तक के नमाज सुबह का वक्त हुआ, वहीं फुरात में वजू किया, वजू करके नमाज पढ़ी। अब यह हुआ कि अब क्या करें, बच्चों ने सोचा इसी दरख्त पर चढ़ जाते हैं, दिन भर छुपे रहेंगे, रात को फिर चलेंगे, देखा जाएगा। बच्चे छुपने की नीयत से कहते हैं उस दरख्त पर चढ़ गए, यहीं करीब में उस मलऊन हारिस का मकान है। सुबह सुबह हारिस की कनीज एक बर्तन लेके फुरात में पानी भरने के लिए आई, ऊपर जहां बैठे थे बच्चे वो अक्स पानी में आ रहा था, जैसे ही उसने सर झुकाया भरने के लिए वो अक्स पानी में नजर आया, सर उठाया, कौन है तुम दोनों? एक जुमला रिवायत में है इन बच्चों के लिए मालूम है, कअन्नहुमा कमरानी यलमानी फिल मा, ऐसा लग रहा था जैसे पानी में दो चांद चमक रहे हो, ऐसे खूबसूरत बच्चे थे, ऐसे हसीन बच्चे थे। सर उठाया, कौन हो तुम लोग? समझा बुझा के बच्चों को नीचे उतारा, पता चला कि ये मुस्लिम के यतीम हैं। समझाती है, तुम लोग जिस घर के हो ना, मैं जिसकी कनीज हूं वो अपने को तुम्हारे घर की कनीज समझती है, चलो। समझा बुझा के ले आई, लाके दरवाजे पे रोका, कहते हैं अंदर गई, कहती है बीबी, हारिस की बीवी से, इनाम लाओ। कैसा इनाम? का तुम्हारे लिए मेहमान लाई हूं। ये कौन सा मेहमान है कि मेहमान लाने का इनाम चाहती हो? का मुस्लिम के यतीमों को लेके आई हो। कहां मिले? किस्सा सुनाया। कहते हैं कि जैसे कोई मां अपने बच्चे के लिए दौड़ पड़े ना, ये मोमिना इन यतीमों के लिए दौड़ पड़ी, लेके आई, नहलाया धुलाया खिलाया पिलाया, बच्चों को आराम से सुला दिया, यहां तक कि शाम का वक्त आ गया, शाम को भी खिला पिला के बच्चों को एक कमरे में सुला दिया। निसफ शब के करीब ये मलऊन हारिस आता है, कहां था? का मशकूर ने मुस्लिम के यतीमों को भगा दिया है, 500 दिरहम और एक घोड़ा इनाम रखा है इब्ने ज़ियाद ने, सुबह से मैंने अपने और घोड़े को थका डाला, बच्चे मिल जाएं। मोमिना तड़प गई, मोमिना थी ना, कल लगे अच्छा ये बताओ अगर बच्चे मिल गए, इनाम मिल गया, वो पैसा क्या करोगे तुम? हमारे ऊपर तो खर्च करोगे, हमको ऐसी रोजी नहीं चाहिए। चंद लुक्मे जहर मार करने के बाद यह मलऊन जाके सो जाता है, थोड़ी देर में उस हुजरे से रोने की आवाज आई जिसमें बच्चे थे,
वजह का एक भाई ने दूसरे भाई को जगाया, भैया उठो मैंने ख्वाब देखा है। दूसरे ने कहा मैंने भी देखा, पहले मेरा सुन लो। पता चला दोनों का ख्वाब एक है। क्या का? पैगंबर अकरम है और बाबा मुस्लिम। रसूलुल्लाह ने फरमाया मुस्लिम खुद चले आए, बच्चों को दुश्मनों के नरगे में छोड़ दिया। मुस्लिम ने कहा नहीं या रसूल अल्लाह, आज बच्चे बहिश्त में मेरे मेहमान हैं। लगता है भैया हमारी जिंदगी की आज आखिरी रात है। भाइयों ने एक दूसरे के गले में बाहें डाल के रो, ये मत समझिएगा बच्चे मौत से डर गए। जहां तक मैं समझा हूं शायद बच्चों ने यह सोचा हो हम तो सुबह तक शहीद हो जाएंगे, जन्नत में चले जाएंगे बाबा के पास नानक। मगर मदीने में हमारी मां न जाने कब तक रोती रहे। शायद बच्चे मां को याद करके इधर हुजरे से, इसको शक है मलून को अपनी बीवी के ऊपर कि ये आशिक अहले बैत कहां से आवाज आ रही है, कहीं किसी पड़ोसी घर से ना, अपने घर से है। एक एक हुजरे को इसने देखना शुरू किया, देखा बच्चे सो रहे हैं। कौन है तुम लोग? अच्छा इंसाफ से बताइए, जिस घर में सुबह से आराम मिला खाना पीना, बच्चों को क्या पता? कौन है तुम लोग? अमान में है का? बिल्कुल। का हम मुस्लिम के यतीम हैं। सुनेंगे आज? आज तक न सुना होगा आपने कि किसी मेहमान ने, मेजबान ने किसी मेहमान की मेहमान नवाजी तमाचों के जरिए की हो। इस मलून ने पहले यतीमों को तमाचे मारे, दोनों भाइयों के गेसुओं को आपस में बांधा, दरवाजे को कुफल किया, जाके सो जाता है। सुबह हुआ, बच्चों को लिया, गुलाम को लिया, तलवार ली, अपने बेटे को लिया, आया फुरात के किनारे ताकि बच्चों को जबह करे। पहले इसने गुलाम के हाथ में तलवार दी, जा बच्चों को जबह कर दे। गुलाम आगे बढ़ा, बच्चों ने देखा तेरी शक्ल रसूलुल्लाह के मुअज्जिन बिलाल से कितनी मिलती जुलती है, तुमको बिलाल से क्या मतलब? कहा हम रसूलुल्लाह के खानदान के भैया, मुस्लिम के बेटे हैं। अली आए, रिवायत कहती जैसे उसने सुना तलवार फेंकी, अपने आप को फुरात में डाल दिया, कभी डूबता था कभी उभरता था, फरियाद करता था हाय हुसैन हाय हुसैन। उसके बाद इस मलून ने तलवार अपने बेटे के जा इन बच्चों का सर कलम करके आ बच्चों के पास। वो बेटा आता है, आज तुम हमको कत्ल तो कर लो, कल को रसूलुल्लाह को क्या जवाब दोगे? बेटे ने कहा तुमसे रसूलुल्लाह से क्या मतलब? कहा हम मुस्लिम के फर्जंद हैं। जैसे सुना बेटे ने भी तलवार फेंकी, भागा। हारिस कहता कहां जाता है, बाप की नाफरमानी करता है। उसने कहा औलादे रसूल को कत्ल करने के लिए मैं तेरी इताअत नहीं कर सकता। बेटा जब हर तरफ से मायूस हुआ, इस मलून ने तलवार हाथ में ले ली। हर बात पढ़ी नहीं जाती मेरे भाइयों, आप खुद आंख बंद करके सोचिए, छोटे छोटे बच्चे सर पर तलवार लिए जालिम खड़ा है। जानते बच्चों ने कहा हारिस हमको जिंदा ले चल इब्ने ज़ियाद के दरबार में, शायद कोई बचा ले। ना हमको इनाम चाहिए, पैसे का ख्वाहिशमंद है, ले चल हमको। जिस खानदान ने जिंदगी भर गुलाम खरीद खरीद के आजाद किया, ले चल हमको गुलामों के बाजार में बेच ले, पैसा मिल जाएगा। कहा ना हम तुमको कत्ल करेंगे। बच्चों ने कहा अच्छा अगर कत्ल करने का मुसम्मम इरादा कर लिया है तो इतनी इजाजत दे दे कि हम दो रकत नमाज पढ़ लें। मलून तंज करता अगर नमाज बचा सकती है तो पढ़ लो। बच्चों ने नमाज पढ़ी। नमाज के बाद मैंने इसी जगह के लिए कहा था कि जो दुआ हो इन यतीमों के तुफैल में मांगिए, इंशाअल्लाह रद्द नहीं होगी। देखिए कि कितनी तेज खुदा ने दुआ कबूल की इन यतीमों की। जब नमाज पढ़ चुके बच्चों ने हाथ उठाया, कहते खुदा हमारे और हारिस के दरमियान तू फैसला कर। हारिस आगे बढ़ा, चाहता है एक भाई के सर को कलम करे, बड़ा आगे आ जाता है, का पहले मेरा सर कलम कर। क्यों? का इसलिए कि जब हम मदीने से चले थे अम्मा ने भाई का हाथ मेरे हाथ में दिया था।
या खुदा इन मुस्लिम के यतीमों का तुफैल में, या अल्लाह हमारी कौम में भी भाइयों में वो मोहब्बत डाल दे जो इन यतीमों के दरमियान ही। इस मलऊन ने दोनों भाइयों के सर को कलम किया। सुबह सुबह का वक्त है, अभी अर्ज किया ना जुल्फे थी बच्चों की, दोनों भाइयों के जुल्फों को आपस में बांधा, रात में था ना, जुल्फे थी हाथ में लिया, सुबह का वक्त है। अब देखिए कितनी तेज खुदा ने इन यतीमों की दुआ कबूल की है। बच्चों की दुआ क्या थी? खुदा हमारे और हारिस के दरमियान तू फैसला कर। सुबह सुबह गेसुओं से पकड़ के बच्चों के सर को ये मलऊन लेके आया इब्ने ज़ियाद के दरबार में। इब्ने ज़ियाद जैसा कसीउल कल्ब, इब्ने ज़ियाद जैसा शकीउल कल्ब, रवायत कहती है जैसे ही देखता है बच्चों के फूल से चेहरे को, हसीन से चेहरे को, इब्ने ज़ियाद जैसा आदमी तड़प गया। अब इससे अंदाजा कर लिए बच्चे कैसे खूबसूरत, बच्चों को देखा कहता हारिस इतने हसीन बच्चों को ज़बह करते हुए तुझे तरस नहीं आया, तुझे रहम नहीं आया? मैंने बच्चों को जिंदा लाने के लिए कहा था या कत्ल करने के लिए कहा था? उसके बाद दरबारियों की तरफ मुतवज्जे हुआ, है कोई इसमें जो जा करके इसको वहीं ज़बह करे जहां इसने यतीम बच्चों को ज़बह किया है। अब समझे आप कितनी तेज खुदा ने इन यतीमों की दुआ को कबूल किया है। या अल्लाह मुझे नहीं मालूम कि इस मजमे में किसकी क्या ख्वाहिश है, किसकी क्या तमन्ना है, किसकी क्या आरजू है, लेकिन या अल्लाह जो आज इस मजलिस में आए हैं इन यतीफों के तुफैल, या अल्लाह किसी को खाली हाथ वापस न फरमा। है कोई जो जाके इस हारिस को वही ज़बह करे जहां इसने इन यतीमों को ज़बह किया है? एक बंदा खुदा उठता है, बस पहले खत्म कर दिया, घर जाके सोच के रोइए कि उन बच्चों को कितनी अजियत हुई। रिवायत कहती है एक बंदे खुदा उठा और इसका हाथ पकड़ा, पहले उसने कूफे के बाजारों में घुमाया, अगर कोई यतीम बच्चों का कातिल देखना चाहता है तो घर से बाहर आए, पूरा शहर घुमाने के बाद लेके आया फुरात के किनारे जहां इसने बच्चों को ज़बह किया था। अब इसका जुमला है कि जब मैं वहां पहुंचा क्या देखता हूं, जमीन पर एड़ियों के रगड़ने के निशानात, जिससे यह अंदाजा होता था बच्चों ने कितनी अजियत से खुदा हमारी इस अज़ा को कबूल फरमा। मजीद अज़ाए अहले बैत की तौफीक करामत फरमा। या अल्लाह जो लोग दुनिया में जहां जैसे भी जिक्र हुसैन को आम करने की कोशिश कर रहे हैं, खुदा उनकी कोशिशों को कबूल फरमा। या अल्लाह इस माह अज़ा में जो भी जिस तरह कोई बेचारा खड़ा होकर पानी पिलाएगा, कोई कुछ करेगा, कोई फर्श बिछाएगा, या अल्लाह जो भी तेरे हुसैन के खिदमत गुजार है खुदा उनकी दीनी और दुनियावी हाजतों को कबूल फरमा। या अल्लाह हमारा पुरसा, हमारी अज़ादारी, हमारा पुरसा, हमारी ताज़ियत, हमारी तसलियत हमारे मौला हमारे आका इमाम ज़माना तक पहुँचा दे। वआखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। السلام عليك يا